हेलो फ्रेंड्स समस्त को मो नमस्कार वेलकम टू माय चैनल पिंकीसी वर्ल्ड। यही समर वेकेशन रे मु जाइथिली केरला मो फ्रेंड घर को। आमे सबू मिसिकिना मुन्नार जाइथिलु। चलंतु देखिया वीडियोटी केमती हेजी। जदि वीडियोटी भल लागियो आपण माननकु कमेंट सेक्शन रे निश्चय जणेबे। एठी जने गाइड माध्यम रे आमे गार्डन विजिट करथिलु। हमको विभिन्न प्रकार स्पाइसेस रो ना और आयुर्वेदिक मेडिसिन रो यूज विषय रे जणाउथिले। इतना ठंडा पानी है ना। चल चल। ହେଇଛି ନା ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଜାଗାଟି।
आपण मानक ए वीडियोटी पसंद आसिले प्लीज लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करिया को भूलिएनी। एठी हमर लंच टाइम हेलानी। हाय देखो तो एटा हूँ टी गार्डन चारि साइड खाली ग्रीनरी बहुत सुंदर लगुच। आई लव दिस प्लेस। यही प्लेस को फोटोशूट पॉइंट भी कहा जाए। जेतिक भी पर्यटक आसती ना ए बैकग्राउंड बोलिके एठी अटके जाती और फोटो उठे निश्चय जाती। एठी जीवा रास्ता हमको लकीली जंगली हाथी देखा मिलगला। वाइल्ड एलिफेंट केते सुंदर सी घास चरुची। यही सुंदर प्लेस टी हूँ मुन्नार इको पॉइंट। एठी आमे बोटिंग करिया पई आसचु। चलो आमे बोटिंग करिया को जाउछु।
मॉर्निंग रू इवनिंग हो गलानी आमर बुलियार भी सरला देखंतु संज हो गलानी केते बढ़िया से कुहुड़ी आउ ए ग्रीनरी केते सुंदर लागुची। ये मो बेस्ट फ्रेंड अहल्या, ये भी था वीडियो शूट रे पूरा बिजी थिला। हो गया है मौसम, कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, बहुत ही ठंडा है, मस्त लग रहा है। आपण मानक वीडियो टी केमती लागिला कमेंट सेक्शन रे निश्चय जणेबे।